मैं हूं आपकी अपनी मेजबान अलीहा जावेद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अलीहा स्पोर्ट हब उम्मीद है कि आप सब वो खैरियत से होंगे इस वक्त मुख्य सरकारी इदारों में बहुत ही आसामियाँ खाली हैं जिन पर जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है जिनके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो वैसे तो कई ऐसी नौकरिया भी है जिनके लिए एक्सपीरियंस जरूरी है लेकिन बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स है जिन्होंने हाल ही में अपनी डिग्री कम्पलीट की है जिनके पास कोई भी तजर्बा नहीं है इसलिए आज की वीडियो में हम सिर्फ उन नौकरियों के बारे में बात करेंगे जिनके लिए ना तजर्बा दरकार है और ना ही बहुत ज्यादा क्वालिफिकेशन चाहिए यानी अगर आप मिडिल पास है मेट्रिक पास है इंटरमीडिएट पास है या फिर ग्रेजुएशन की डिग्री रखने वाले तमाम लोग इन जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं यानी जिनके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है वो इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा वेकेंसी की अनाउंसमेंट की गई है इसलिए हर जॉब पर मुंहसर है कि उसकी तनख्वाह कितनी है किसी जॉब में आपको डेली बेस पर तनख्वाह दी जाएगी तो किसी डिपार्टमेंट में आपको महाना की बुनियाद पर तनख्वाह दी जाएगी किसी जॉब में आपको पचास हजार तनख्वाह दी जाएगी आपके स्केल के लिहाज ऐसी किसी भी एक ऐसी दो लाख रुपए तक महाना तनख्वाह भी हो सकती है इसी तरह हर जॉब की तालीमी काबिलियत भी मुख्तलिफ होती है किसी में कम अज कम मैट्रिक किसी में इंटरमीडिएट और किसी में ग्रेजुएशन डिग्री मांगी गई है तो इंशाल्लाह इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस वक्त कौन कौन सी वैकेंसीज अवेलेबल हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो हर जॉब के लिए तालीम कितनी दरकार है और आप सिर्फ दो से तीन क्लिक्स में कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो लेकिन अगर ये वीडियो मुकम्मल ना देखी आपने तो मुमकिन है की आपको अप्लाई करने का तरीका समझ ना आए और आप इन जॉब अपॉर्चुनिटीज से महरूम रह जाए गवर्नमेंट जॉब की तफसी में जाने ऐसी पहले आप सब लोगो ऐसी रिक्वेस्ट है की अगर आप मेरे चैनल आरोप नए हैं और मेरी वीडियो को पहली दफा वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल अलिहा स्पोर्ट हब को लाजमी सब्सक्राइब कर ले और साथ लगी घंटी के निशान पर भी लाजमी प्रेस करें ताकि आंदा जॉब की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल आरोप बर वक्त पहुँच सके क्यूँकी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट जॉब इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज गवर्नमेंट स्कीम ऐसी मुतल मुकमल मालूम आपको इस चैनल आरोप फराम की जाएगी लिहाजा अगर आप मजीद अच्छी जॉब या बेहतरीन मौाक़े के बारे में मालूम हासिल करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें चले फिलहाल अब देखते हैं कि कौन सी गवर्नमेंट नौकरियां दस्तियाब हैं और उनके लिए अप्लाई करने का मुकम्मल तरीका कार क्या है आज की इस वीडियो में मैं आपको दो अहम वेबसाइट के बारे में बताऊंगी ये सरकारी वेबसाइट नेशनल जॉब पोर्टल और दूसरी वेबसाइट है पंजाब जॉब पोर्टल पर मौजूद है जिनके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो इस वेबसाइट पर अकाउंट बनाने में और लॉग करने में और मुकम्मल ऑनलाइन अप्लाई करने में कुछ लोगों को मुश्किल पेश आती है इसलिए इस वीडियो का कोई भी हिस्सा स्किप मत कीजिएगा वरना आपके लिए अप्लाई करना मुश्किल हो सकता है जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये जो दोनों वेबसाइट्स हैं ये गवर्नमेंट की वेबसाइट्स हैं और इन वेबसाइट्स आरोप बाकायदगी से मुख्य सरकारी महकमों की नौकरियां शाया की जाती हैं जैसे ही आप गूगल पर नेशनल जॉब पोर्टल और पंजाब जॉब पोर्टल लिखकर सर्च करोगे आसानी से आपके सामने ये दोनों वेबसाइट ओपन हो जाएंगी तो यहाँ पर आप अपनी मर्जी की जॉब तलाश कर सकते हैं अपनी एजुकेशन के लिहाज से तो यहाँ आपको अपनी स्क्रीन पर मुख्य ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर आप जॉब बाय ग्रेड बाय नेम टाइटल बाय फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस बाय जॉब टाइटल बाय जॉब टाइप बाय एक्सपर्ट एज लिमिट सर्च कर सकते हो इस पोर्टल पर जो साइड में आपको आइकन नजर आ रहे हैं जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे जिस वक्त जॉब्स अवेलेबल हैं, उनकी लिस्ट आपके सामने शो हो जाएगी मुख्तु डिपार्टमेंट्स में जिन वो पर जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है उनकी लिस्ट आपके सामने शो हो जाएगी इसमें बहुत सी ऐसी जॉब है जिनके लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है लेकिन यहाँ पर हमने वो जॉब लाश करनी है जिनके लिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है अब वन बाय वन हम वो जॉब लाश करेंगे जिनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है सिर्फ पंजाब की जॉब्स आपके सामने नजर आए तो आप पंजाब का प्रोविंस सिलेक्ट करोगे और अगर आप चाहते हैं कि सिंध खैबर पख्तून खाव लोचिस्तान आजाद कश्मीर और गिलगित के लिए भी अलग अलग इसमें फिल्टर मौजूद है आप अपने सूबे के लिहाज ऐसी जॉब तलाश कर सकते हो वो भी एक क्लिक में यहाँ पर अगर आप किसी एक जॉब आरोप क्लिक करेंगे तो आपको इसकी मुकम्मल तफी डिटेल नज़र आएगी इधारे का नाम पोस्ट का नाम ग्रेड या स्केल मतलूबा तालीम तजर्बा उम्र की हद और अप्लाई करने की आखिरी तारीख ये तमाम मालूम तफसी दी गई होती है ताकि आप समझ सके कि आप अहल हैं या नहीं तो आप ये जॉब तलाश करने लगे हैं कि जिनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया तो ऐसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे और आपके सामने तमाम डिटेल शो होगी यहाँ पर हमें एक वैकेंसी दिखाई दे रही है फील्ड कोऑर्डिनेटर की अगर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो इसमें जीरो ईयर एक्सपीरियंस है फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस बायो टेक्नोलॉजी वाले और बायो सेफ्टी वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट पे ये जॉब है आप इसमें इकतीस अक्टूबर तक अप्लाई कर सकते हैं एज लिमिट फोर्टी ईयर है तो जैसे ही आप व्यू जॉब डिटेल के ऊपर क्लिक करोगे तो जॉब का टाइटल दिखाई देगा आपको और तमाम तो तरह डिटेल दिखाई देगी आपको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप साइन अप करोगे और देन अप्लाई करोगे अप्लाई करने से पहले आपने जॉब की डिस्क्रिप्शन देख लेनी है आपने यहाँ ऊपर व्यू जॉब डिस्क्रिप्शन के ऊपर क्लिक करना है तो जॉब की डिस्क्रिप्शन आपको दिखाई देगी तो यहाँ आपने जॉब की तमाम तरह डिस्क्रिप्शन पहले पढ़ लेनी है देन आपने अप्लाई करना है इस जॉब में अप्लाई करने के लिए कौन सी स्किल्स रिक्वायर्ड है ऑपरेटर की वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर और इसमें भी अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड है जैसे ही आप व्यू जॉब डिटेल के ऊपर क्लिक करोगे तो सेम आपने व्यू जॉब डिस्क्रिप्शन के ऊपर क्लिक करना है तो यहाँ आपको जॉब की लोकेशन इसका मेरिट क्वालिफिकेशन यानी इस जॉब में एफ और आईसीएस वाले अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी एजुकेशन इंटरमीडिएट है तो आप डेटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी टाइपिंग स्पीड फोर्टी पारमेंट्स है और आपको कंप्यूटर का नॉलेज है और आपके पास बेसिक उर्दू टाइपिंग की स्किल्स है तो आप डेटा एंट्री ऑपरेटर की जॉब के लिए लास्ट में अप्लाई करें इंटरमीडिएट पास स्टूडेंट इसी तरह इंस्पेक्टर फील्ड ऑफिसर की जॉब है ऑफिस बॉय नाइट नाइब की वैकेंसी है इसमें भी कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया इसमें उम्र की हद भी 20 से 33 साल है इसी तरह एक इसमें असिस्टेंट की वैकेंसी भी है जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो इसी तरह फील्ड वर्कर की वैकेंसी है इसमें एज लिमिट 45 इयर्स है अगर एजुकेशन की बात की जाए तो इंटरमीडिएट पास इसमें अप्लाई कर सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसमें तजुर्बे की शर्त नहीं है इसी तरह अपनी एजुकेशन के लिहाज से अपने इंटरेस्ट के लिहाज से मुख्तलिफ जॉब्स आप फाइंड करें और उसमें अप्लाई करें एक जॉब यहाँ पर मॉनिटरिंग ऑफिसर की है ये न्यू जॉब है इसमें आप 8 नवंबर तक अप्लाई कर सकते हो और इसमें भी कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया एज लिमिट इसमें 35 फाइव इस है आपने व्यू जॉब डिटेल के ऊपर क्लिक करके जॉब की डिस्क्रिप्शन में जाकर इसकी डिस्क्रिप्शन में कमल पढ़ लेनी है देन आपने अप्लाई करना है अगर डिस्क्रिप्शन आपकी क्वालिफिकेशन के मुताबिक हुई तो आपने इसमें अप्लाई करना है इसी तरह स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट की जॉब है कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब है ये वो तमाम जॉब्स हैं असिस्टेंट अकाउंटेंट की जॉब्स हैं जिनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया कम्युनिकेशन असिस्टेंट की जॉब है इतनी ज्यादा मैंने आपको वैकेंसीज बताई जिनके लिए एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया और अगर आप मैट्रिक इंटरमीडिएट या फिर ग्रेजुएशन पास है तो आप इन वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हैं जब आपको अपनी पसंद की जॉब मिल जाए तो आपने अप्लाई ऑनलाइन के बटन के ऊपर क्लिक करना है साइन अप करने के लिए आप साइन अप के बटन पर क्लिक करोगे क्योंकि अगर आप इस वेबसाइट को पहली दफा विजिट कर रहे हो तो आप सबसे पहले साइन अप करते हो देन आप लॉग इन करते हो साइन अप करने के लिए अकाउंट टाइप में आपने लिखना है कि आप एस कैंडिडेट साइन अप करना चाहते हैं अपना तेरह हिंसों का शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है अपना ई एड्रेस लिखेंगे यहाँ स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड लिखेंगे पासवर्ड को रिटाइप करेंगे और आप साइन अप करोगे और साइन अप आपने पाक आई के थ्रू करना है इसके लिए आपने अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करनी है जिसका नाम है पाक आइडेंटिटी जैसे नादरा में जिन भी जॉब्स की अनाउंसमेंट होती है आप सबसे पहले एक ऐप डाउनलोड करते हो जिसका नाम होता है पाक आइडेंटिटी इसी तरह अगर आप नेशनल जॉब पोर्टल पर भी किसी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते आते हो तो सबसे पहले आपको पार्क आईडी की ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी देन आप इसमें साइन अप कर सकोगे तो पार्क आईडी पर खुद को रजिस्टर करने के बाद आप यहाँ पर नेशनल जॉब पोर्टल पर आओगे और खुद को साइन अप करोगे साइन अप करने के बाद आप खुद को लॉग इन करोगे लॉग इन करने के लिए आप अपना वही आई कार्ड का नंबर लिखोगे अपना ई एड्रेस डालोगे और सा पासवर्ड लिखोगे और खुद को साइन इन करोगे लॉग इन करने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल मुकमल करनी होगी एक दफा अगर आपकी प्रोफाइल बन गई तो फिर आप एक क्लिक में जिस भी जॉब में अप्लाई करना चाहोगे आप अप्लाई कर सकोगे यहाँ पर प्रोफाइल सिर्फ एक ही दफा बनानी पड़ती है ये सब एक बार भरने के बाद आप जब भी नई जॉब पर अप्लाई करेंगे तो सिर्फ एक क्लिक में आपकी सारी तफसील खुद ब खुद लग जाएगी यानी हर बार फॉर्म दोबारा भरने की जरूरत नहीं आएगी याद रखें कि अगर आप अपनी प्रोफाइल मुकम्मल नहीं करेंगे तो आप किसी भी जॉब के लिए ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि वेबसाइट उस वक्त तक आपको इनकम्प्लीट प्रोफाइल का पैगाम देती रहेगी तो जब आपकी प्रोफाइल मुकम्मल हो जाए तो इसके बाद आप आसानी किसी भी जॉब के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते सकते हो प्रोफाइल मुकम्मल होने के बाद सिंपल आपने अप्लाई ऑनलाइन के बटन के ऊपर क्लिक करना है जिसमे आपकी सारी मालूम पहले ऐसी मौजूद होंगी और उसके बाद सिंपल आपने अपनी एप्लीकेशन को सबमिट करवा देना है फॉर्म सबमिट करवाने के बाद आपकी ई मेल आरोप ई मेल कन्फर्मेशन एक तस्दीकी ई मेल आएगी जिसमें लिखा हुआ होगा की आपने कामयाबी ऐसी अप्लाई कर लिया है इसके बाद मुतलका महकमा आपकी दरखास्त का जायजा लेगा और अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो गए तो आपको टेस्ट या इंटरव्यू के लिए कॉल और ई मेल के जरिए इतला दी जाएगी जैसे मैंने पहले बहुत सी कंसरी कि जिनके लिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है तो उनमें पाकिस्तान रेलवे की भी जॉब्स हैं जिन पर मुखलिफ आसामियों पर भर्तियां हो रही हैं। आप उनमें भी लाजमी अप्लाई करें क्योंकि इन जॉब्स के लिए कम अज कम इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन तालीम रखी गई है और उम्र की हद अठारह ऐसी तीस साल है और आप किसी भी सूबे ऐसी अप्लाई कर सकते हैं कुछ जॉब यहाँ पर कॉन्ट्रेक्ट बेसिस पर है लेकिन ज्यादातर जॉब बाद में परमानेंट भी हो जाती है एक अहम बात की जब आप नेशनल जॉब पोर्टल आरोप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके डैशबोर्ड आरोप उस जॉब के की मुकम्मल तफसील और स्टेटस नजर आता है वहाँ से आप देख सकते हैं की आपका फॉर्मिटेड है, है या आपका फॉर्म अभी रिव्यू है। अगर आप लिस्ट हो है, तो वहाँ लिखा हुआ आ जाता है की शॉर्ट लिस्टेड और बाद में जब टेस्ट या फिर इंटरव्यू की तारीख मुकर हो जाती है तो इसी सेक्शन में आपको तफसीलात दी जाती है नेशनल जॉब पोर्टल जिसकी मैं आपको डिटेल बता रही हूँ ये एक सरकारी पोर्टल है ट्रांसपेरेंट शफाफ निजाम है जिसमे आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है किसी से सिफारिश करवाने की जरूरत नहीं है सब कुछ ऑन ऑनलाइन और मेरिट पर होता है ये जानना चाहते हैं कि आपकी दरखास्त मंजूर हुई है या नहीं तो आपको सिर्फ नेशनल जॉब पोर्टल पर अपने अकाउंट में लॉगिन करना होगा उसके बाद माई एप्लीकेशन के टैब पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको आपकी तमाम अप्लीकेशन की फहरसत नजर आएगी किस जॉब में आपने कब अप्लाई किया है तो इसकी आखिरी तारीख गुजर चुकी है आपकी एप्लीकेशन अभी अंडर रिव्यू है शॉर्ट लिस्टेड है या आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट की जा चुकी है अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो जाएंगे तो मुतलका महकमा आपसे ऐसी बर रास्त रहा करेगा अक्सर सूत्रों में आपको एस एम एस किया जाता है या फिर ई दोनों के जरिए आपको इतलाह दी जाती है फिर अगर आपको तहरीरी टेस्ट या फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है इसलिए हमेशा अपनी ई और फोन नंबर दुरुस्त दर्ज करें अब एक आम सवाल है कि क्या नेशनल जॉब पोर्टल पर अप्लाई करने की फीस देनी पड़ती है तो इसका जवाब यही है कि नहीं ज्यादातर जॉब्स के लिए कोई फीस नहीं ली जाती इसलिए अलबत् किसी महकमे ने फीस रखी हो तो जॉब के इश्तिहार में वाजहे तौर तो पर लिखी गई होती है जैसे पी और एफ जैसे मामला में याद रखे की अगर आपकी मालूम गलत हुई तो इंटरव्यू या फिर वेरिफिकेशन के वक्त आपको ना अहल कर दिया जाएगा लिहाजा हर चीज सही और काबिल तस्दीक दर्ज करें अगर आपके पास कोई भी तजर्बा नहीं है तो आप इन जॉब के लिए फिर भी अप्लाई कर सकते हैं जैसे पहले मैंने आपको जॉब की तफसील बताई आप अपनी एजुकेशन के लिहाज ऐसी जॉब सर्च करके उनके लिए अप्लाई करें फ्रेश कैंडिडेट के, के लिए ज्यादातर जॉब है बल्कि जिनके पास कोई भी तजर्बा नहीं है उनके लिए अलग से वेकेंसी मुख्त की गई हैं। अगर आप बाकी सरकारी नौकरी हासिल करना चाहते हैं तो रोजाना या फिर एक बार नेशनल जॉब पोर्टल को लाजमी विजिट करें क्योंकि यहाँ रोज नई आसामियों का इजाफा होता रहता है और अगर आप रोजाना चेक करते रहेंगे तो आप कभी भी किसी अहम मौका ऐसी महरूम नहीं होंगे नेक्स्ट जो पोर्टल है जिसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ वो है पंजाब जॉब पोर्टल यहाँ पर भी आपने खुद को एक दफा रजिस्टर करना होता है रजिस्टर करने के बाद अपनी प्रोफाइल मुकम्मल करने के बाद आप खुद को लॉग इन करते हो और उसके बाद आप जिस भी जॉब के लिए चाहो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो और यहाँ पर भी अप्लाई करने की कोई भी फीस नहीं है तो यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो मुखलिफ जॉब अनाउंसमेंट हुई है इसमें अर्बन यूनिट में प्रोविंस पाकिस्तान है आप इसमें पाकिस्तान के किसी भी सूबे ऐसी अपलाई कर सकते हो पूरा पाकिस्तान इसमें अहल है इसी तरह अगर आप पंजाब ऐसी ताल्लुक रखते हो तो आप अपने सूबे के लिहाज से इसमें अप्लाई कर सकते हो यहाँ पर भी डिफरेंट वैकेंसीज में डिफरेंट डिपार्टमेंट में जॉब्स की अनाउंसमेंट होती है आप यहाँ पर बाय सिटी बाय इंडस्ट्री जॉब सर्च कर सकते हो डिपार्टमेंट के लिहाज से जॉब सर्च कर सकते हो यहाँ पर बहुत से डिपार्टमेंट्स है जिनमें जॉब्स अवेलेबल है जो भी जॉब्स अवेलेबल है उनकी तादाद भी आगे लिखी गई है जैसे पंजाब ग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में इस वक्त पैंतालीस वेकेंसियाँ अवेलेबल हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो इसी तरह अगर आप पार्ट टाइम जॉब करना चाहते हो फुल टाइम डेली वेजेस पे परमानेंट रेगुलर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर तो यहाँ पर आप तमाम जॉब जो है वो सर्च कर सकते हो आप अपनी एजुकेशन के लिहाज से जॉब सर्च कर सकते हो अगर आप स्टूडेंट हो इंटर्नशिप करनी है आपने इंट्री लेवल मिड करियर मैनेजमेंट तमाम तरीकों से आप अपनी जॉब सर्च कर सकते हो सिर्फ एक दफा आपने यहाँ पर अपनी प्रोफाइल बनानी है प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद आप अप्लाई नाउ के बटन के ऊपर क्लिक करोगे जैसे ही आप अप्लाई नाउ के बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो जॉब की डिटेल आपके सामने जो है वो शो होगी कि जॉब किस डिवीजन में है किस डिस्ट्रिक्ट में है इंडस्ट्री क्या है प्रोजेक्ट क्या है टोटल नंबर ऑफ पोजिशन जॉब परमानेंट है या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है जॉब की सैलरी भी आपके सामने शो होगी जॉब कब पोस्ट हुई थी लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने की तमाम तर डिटेल आपके सामने शो होगी जॉब की डिस्क्रिप्शन भी आपको दिखाई देगी जॉब की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आपको दिखाई देंगी डिग्री लेवल भी यानी अगर आपके पास सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट है आपकी ट्वेल्व इयर्स ऑफ एजुकेशन है और डिग्री एरिया की अगर बात की जाए तो एनी डिसिप्लिन किसी भी डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं इसमें हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट के अलावा ग्रेजुएशन पास भी अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ शर्त यह है की आपके पास आपका डोमिसाइल होना जरूरी है किसी भी पोजिशन में अप्लाई करने के लिए वो एप डाउनलोड करके आप अपनी आप अपनी डोमिसल की एप्लीकेशन आप अपनी डोमिसल की दरख्वास्त दे सकते हो और अपना डोमिसल बनवा सकते हो इस तरह इस जॉब के लिए भी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं अगर एज लिमिट की बात की जाए तो 24 साल से 50 साल के मर्द और खातन इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से आप इस जॉब की एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हो जैसे आपने व्यू एडवर्टाइजमेंट के ऊपर क्लिक किया तो आपके सामने जॉब की एडवर्टाइजमेंट भी जो है वो शो हो जाएगी तो इस तरह एडवर्टाइजमेंट में भी आप तमाम डिटेल देख सकते हो और इन्फॉर्मेशन ले सकते हो उसके बाद आप अप्लाई करने के लिए अप्लाई फॉर दिस जॉब के ऊपर क्लिक करोगे आप एक क्लिक में अप्लाई कर सकोगे तो नाजरीन ये थी आज की वीडियो की मुकम्मल मालूम अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फायदा उठा सकें और अगर आप मज़ीद गवर्नमेंट जॉब स्कॉलरशिप और नई हकूमती स्कीमों की अपडेट हासिल करना चाहते हैं तो मेरे चैनल अलीह स्पोर्ट हब को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी घंटी के निशान को भी लाजमी प्रेस करें ताकि आइंदा जॉब की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल आरोप बर वक्त पहुँच सके अल्लाह तला हम सब के लिए आसानिया पैदा फरमाए मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज